नमस्ते दोस्तों। सबसे पहले तो आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। और लेट वीडियो डालने के लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। आप चिंता मत कीजिए, इस हफ्ते की 14 तारीख से डेली वीडियोज़ आएंगे और मैं आपका लॉजिक का सिलेबस पूरा करने के 26 जनवरी से पहले पूरा करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं लॉजिक 1 के सबसे पहले इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन से, जिसका नाम है डिफाइन लॉजिक एंड एक्सप्लेन इट्स नेचर एंड स्कोप। तो डायरेक्टली शुरू करते हैं। The term logic is derived from the Greek word logos, which means thought or word. Logic is the study of thoughts as expressed in the language. The science of forms of argument and conditions of their validity is known as logic. So there are three important terms in the definition of logic. Number 1, logic is science. Number 2, logic studies the forms of an argument. Number 3, logic is concerned with the validity of an argument. अगर आप चाहें तो आप इन टर्म्स को अपने ओन वर्ड्स में भी एक्सप्लेन कर सकते हैं और आपको करना भी चाहिए। इसके आगे देखेंगे नेचर ऑफ लॉजिक। सो नेचर ऑफ लॉजिक है, लॉजिक इज़ बोथ ट्रेडिशनल एज वेल एज मॉडर्न इन नेचर। ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न लॉजिक आर बोथ इंटररिलेटेड इन नेचर. So traditional logic is influenced by Aristotle. The form of logic which is based upon the logical doctrines of Aristotle is known as traditional logic. And the logicians who study the logical doctrines of Aristotle are known as traditional logicians. Okay, अब मूव करते हैं मॉडर्न लॉजिक की तरफ. So modern logic is influenced by maths. The form of logic which is based upon the mathematical doctrines is known as modern logic. As this form is influenced by the mathematics, it is also known as mathematical logic. As this form is mainly dominated by the use of symbols, so it is known as symbolic logic. अभी मूव करते हैं स्कोप ऑफ लॉजिक की तरफ. बेसिकली लॉजिक हैज़ थियोरेटिकल एंड प्रैक्टिकल यूटिलिटी. थियोरेटिकल यूटिलिटी का मतलब लॉजिक स्टडी करने से लॉयर्स को आर्ग्यूमेंट किस प्रकार के हैं और कितने प्रकार के आर्ग्यूमेंट्स हैं और उनको कितने प्रकार से प्रेजेंट किया जा सकता है उसकी जानकारी मिलती है. और लॉजिक की प्रैक्टिकल यूटिलिटी है कि ट्रायल कोर्ट जज इंडक्टिव रीजनिंग यूज़ करता है और अपीलिएट कोर्ट जज डिडक्टिव रीजनिंग का यूज़ करता है, जो कि लॉजिक के दो प्रिंसिपल्स हैं. ओके, सो थियोरेटिकल यूटिलिटी, द स्टडी ऑफ लॉजिक मेक्स अ लॉयर अवेयर ऑफ टाइप्स ऑफ आर्ग्यूमेंट्स. Study of logic also improves the logical reasoning of a lawyer. Now let's move at the practical utility of logic. There are two forms of logic, deductive reasoning and inductive reasoning. अभी देखते हैं इंडक्टिव रीजनिंग का लॉ में कैसे इस्तेमाल होता है. तो arguments in which the premise does not necessarily provide sufficient evidence to the conclusion are known as inductive arguments. Inductive reasoning is mainly used in the trial courts. So trial court judge studies the facts of the case using the principles of logic. He selects the appropriate laws and facts of the case and then gives the decision. पर क्या होता है कि भले ही ट्रायल कोर्ट का जज अच्छे से जजमेंट देगा, फिर भी डिस्प्यूट कभी रेयरली, बहुत कम बार ट्रायल कोर्ट में एंड होता है और मोस्टली लोग अपीलिएट कोर्ट में अपील करते हैं. So arguments in which the premise does not provide sufficient evidence to the conclusion are known as deductive arguments. So मैंने पहले बोला था, though a trial court judge logically gives a decision, dispute rarely ends in the trial court. So losing party appeals in the appellate court. तो अपीलिएट कोर्ट क्या करता है कि उसको पता होता है कि ट्रायल कोर्ट के जज ने जो फैक्ट्स और जजमेंट है वो अच्छे से दिया होगा, तो फैक्ट्स नहीं देखता, वो देखता है कि ट्रायल कोर्ट जज ने लॉ अच्छे से लगाया है कि नहीं, लॉ के कौन से प्रोविजंस लगाए हैं और क्या लगाने चाहिए थे, whether the correct law or provisions are applied or not, and what are the facts of the case, and then he logically gives the decision. तो बेसिकली स्पीकिंग लॉजिक का जो मेन पार्ट होता है
लॉजिक का जो मेन पार्ट होता है उसमें आपको लिखना है कि लॉजिक के 2 टाइप्स ऑफ रीजनिंग होते हैं। जिस लॉजिकल रीजनिंग के 2 टाइप्स होते हैं, इंडक्टिव रीजनिंग और डिडक्टिव रीजनिंग। इंडक्टिव रीजनिंग इज यूज्ड इन द ट्रायल कोर्ट एंड डिडक्टिव रीजनिंग इज यूज्ड इन द अपीलिएट कोर्ट। आपको इंडक्टिव रीजनिंग और डिडक्टिव रीजनिंग दोनों की डेफिनेशन लिखनी है और कौन कौन से इंडक्टिव रीजनिंग ट्रायल कोर्ट में यूज़ होती है और डिडक्टिव रीजनिंग अपीलिएट कोर्ट में यूज़ होती है, ऐसे लिख के आपको कंक्लूजन लिख देना है। और कंक्लूजन जो होगा वो इसी आंसर का समरी जो 2 से 3 लाइन में होगा और आपको आपका आंसर एंड कर देना है। तो ये था लॉजिक का सबसे पहला इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, डिफाइन लॉजिक एंड एक्सप्लेन इट्स नेचर एंड स्कोप। So thank you so much for watching this video. Please like, share and subscribe.